Class for economics, your next chapter is consumer equilibrium. That is your second chapter. So consumer equilibrium, basically that chapter will helps to determine which is the maximum satisfaction level of the consumer. So now, what is consumer? A consumer is a person who buys all goods and services for his satisfaction of wants. And here, this is the definition written over there, which you have to mark in your book. This is the definition of consumer. And all the other lines explain this particular definition. So consumer is the person who purchases goods and services for his final want. He is not to purchase the goods for selling it in the market again. So when a consumer is purchasing the goods, that means he will consume all the goods himself. So now here we have to decide what is the maximum satisfaction level of consumer, means how much quantity a consumer should purchase with his given income and at this particular prices. So for this, you are to learn cardinal and ordinal utility approach. There is a cardinal utility approach and ordinal utility approach. Cardinal utility approach is known as marginal utility, and ordinal is known as Hicksian analysis and indifference curve analysis. Actually, Hicks is the economics who just made this ordinal utility approach. That is why it is known as Hicksian. And there is another economics with him, the name was Allen, A-L-L-E-N. So Hicksian was more active, so that is why Hicksian analysis, it is also known as Hicksian analysis. So two analyses are over there, cardinal utility approach and ordinal utility approach. Cardinal is known as marginal utility approach, and ordinal is known as indifference curve analysis. Marginal utility analysis, that is known as marginal utility analysis or marginal utility analysis. And here, ordinal utility analysis known as indifference curve analysis or Hicksian analysis. So now, first of all, cardinal utility approach. What is cardinal utility approach? When you are discussing cardinal utility approach, first of all, what you have to see that in cardinal utility approach, this is the approach, cardinal utility approach. First of all, they are to measure your satisfaction level. What is your satisfaction level? Like, suppose if you consume one orange, then suppose the satisfaction you just got from by consumption of orange, that is suppose 10 util. Util is the, that is a measurement used for it. That is a standard measurement used for satisfaction. So that is known as utils. And 10 util, 10, every person is having his own satisfaction level. Suppose by consumption of one orange, one may get the satisfaction 10 util, other one might have the satisfaction of 20 util. So satisfaction may vary from one to another, and this is the measurement of your satisfaction. So util is a unit which we are using for measuring your satisfaction. That is in cardinal util. Cardinal means number, ki aap apni satisfaction ko number mein measure kar rahe ho, ki batao ki aapko kitni satisfaction mil rahi hai. It's up to you. You want to use 10 util, you can give it 10 util. If you want to give it 100 util, you can give it 100 util. No problem. Fine. So that is your cardinal utility approach. So in this approach, basically, utility and satisfaction is measured in terms of utils. The unit of measurement is util. Util, what is utility? Utility is the satisfaction derived by the consumer. Fine. That is the utility. So next thing is, what is the meaning of utility here? Utility, the meaning of utility is given in your book also. That is, a utility refers to want satisfying power of a commodity. That is the want satisfying power of a commodity. That is known as utility. So want satisfying power of a commodity is known as utility here. Now the next question is, how to measure the utility? Definitely there is a particular standard, that is util, unit of measurement, which will measure the satisfaction, which will measure the utility. Fine. So utility will be measured in the terms of number. So when you are to discuss the utility, then one thing you are to clear that utility here is the satisfaction which you get from the by consumption of the commodity. Here utility should not be confused with the satisfaction. Utility should not be confused with the usefulness and utility. They both are the different thing. When you are talking about utility, that means you are talking about satisfaction. When you are talking about usefulness, that means you are talking about the best benefit of the product.
for the consumer. So it might be possible that like many things like cigarette, alcohol, they are giving utility to the consumer, but they are not useful for the consumer. So utility and usefulness both are the different thing. Now the next thing is satisfaction and the pleasure. They also are different. Here pleasure means fun. So satisfaction is not always imbibe fun. Satisfaction, like if you visit the doctor and doctor will give you medicine or injection and then you are relieved from your pain, so that is your satisfaction. You are getting satisfaction from the doctor, services of the doctor. But pleasure is a fun, so satisfaction and pleasure both are different. That is not confused with each other. Satisfaction we are considering here in terms of utility analysis. Now that is a subjective. Next thing is it subjective. Subjective means it is different from person to person. Ek bande se dusre bande mein satisfaction alag ho sakti hai, so that will be different from one to another. Fine. तो अब इसको एक बार mark कर यहाँ आपके लिए सबसे important line ये है first page पे under the utility analysis the consumer the concept of utility used to attain the consumer equilibrium. This line is very important. ठीक है. All the other lines are explanation of this line. Now concept of utility. Utility here means satisfaction. Although concept here you are getting the definition of utility. That is the definition of utility starting from this to this point. And all the other are the explanation for that. And how to measure utility. You are having standard unit. Utilities are measuring in standard unit. All the other lines are basically explanation for this. And examples are given with this utility, like I have given you the example of orange. So this is how you will measure the utility. Okay. And these are the confusions which I just discussed with you. Fine. Now the topic is total utility and marginal utility. That we'll discuss. We'll discuss total utility from this table. Suppose there is an ice cream consumption 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ice creams you are to consume. When you are to go for consumption, then you will consume it continuously. You will not, it will not be happen that one day you will consume one ice cream, another day next ice cream. No. All the 4-6 ice cream you are to consume constantly or continuously. Consumption continuously honi chahiye, tab jaake aap isko concept ko samjoge. Fine, there should be continuous consumption. If you are continuously consuming a thing, then your marginal utility, yani ki har ek ice cream se aapko jo satisfaction feel ho rahi hai, ye wo hai. If you are consuming first unit of ice cream, you are getting 20 util. Second unit of ice cream gives you 16 util. Third unit of ice cream gives you 10 util. Likewise, you see that utility derived from each ice cream unit decreasing. Har ek next ice cream se utility decrease hoti ja rahi hai. Suppose karo main aapko first ice cream khane ka dun. और जो मैं आइस क्रीम खाने को दूँ आपको वो स्टैंडर्ड यूनिट होनी चाहिए. ये नहीं कि बस थोड़ी सी दे दी, बिल्कुल एकदम थोड़ी सी दे दी आपको. स्टैंडर्ड यूनिट, स्टैंडर्ड यूनिट क्या होती है? स्कूप. लाइक वन स्कूप इज़ द स्टैंडर्ड यूनिट. इफ़ आई एम गिविंग यू वन स्कूप देन इट गिव्स यू 20 यूटल सेटिस्फैक्शन. अगर मैं आपको सेकंड स्कूप दूँ तो ऑब्वियस है वो फर्स्ट स्कूप से आपको कम सेटिस्फैक्शन देगा. अगर जब आपको प्यास लगती है, इफ़ यू विल ऑफर यू वाटर, तो फर्स्ट ग्लास ऑफ वाटर गिव यू मोर सेटिस्फैक्शन देन सेकंड ग्लास. लाइकवाइज फर्स्ट यूनिट, फर्स्ट स्टैंडर्ड यूनिट ऑफ आइसक्रीम गिव यू मोर सेटिस्फैक्शन देन द सेकंड यूनिट. एंड थर्ड यूनिट विल गिव यू लेसर देन सेकंड एंड वन, सेकंड एंड फर्स्ट. एंड फोर्थ वन इज गिव यू लेसर देन थर्ड, सेकंड एंड फर्स्ट. तो इसी तरह से आपकी यूटिलिटी धीरे धीरे डिक्रीज होती जाएगी एंड इट विल कम टू जीरो. By consumption of 5th unit, you will say that I am not getting any satisfaction. And by 6th unit, you will start like vomiting. So it will give you negative satisfaction. So as you are go on consumption with the ice cream, then satisfaction derived from each unit gives you lesser satisfaction and it will be 0, then it will be minus 6. Marginal utility means कि आप एक एक यूनिट की यूटिलिटी की बात कर रहे हो कि फर्स्ट यूनिट ऑफ आइसक्रीम कितना देता है सेटिस्फैक्शन, सेकेंड यूनिट ऑफ आइसक्रीम कितना देता है, थर्ड यूनिट ऑफ आइसक्रीम कितना दे रहा है. तो आप एक एक यूनिट की बात कर रहे हो. टोटल यूटिलिटी का मतलब फर्स्ट यूनिट आपको देता है 20 यूटिल. अब यहाँ पर टोटल यूटिलिटी में आप पहले यहाँ पर फर्स्ट यूनिट की बात करते हो, तो यहाँ 1+1 यानी कि 2 यूनिट्स की बात कर रहे हो. हेयर यू आर टॉकिंग अबाउट 2 यूनिट्स, हेयर यू आर टॉकिंग अबाउट 3 यूनिट्स, 1+1+1 3 यूनिट. एंड हेयर यू आर टॉकिंग अबाउट 4, 5, 6 यूनिट. यानी कि टोटल यूनिट, टोटल 2 यूनिट आइसक्रीम खा के आपको 36 यूनिट सेटिस्फैक्शन मिल रही है. कैसे पता लगा? 20+16 32 यूनिट आइसक्रीम खा के आपको 36 यूनिट सेटिस्फैक्शन मिलती है. तो 3 यूनिट्स ऑफ आइसक्रीम खा के आपको 46 36 प्लस 10 ये आ गया आपका 46. ठीक है. उसके बाद नेक्स्ट
4 यूनिट ऑफ आइसक्रीम खा के आपको 46+4 50, 5th यूनिट ऑफ आइसक्रीम खा के 50+0 50 सेम, यानी कि 4th और 5th से सेम सेटिस्फेक्शन मिल रही है, टोटल यूटिलिटी सेम मिल रही है। 6th यूनिट ऑफ आइसक्रीम आपको माइनस दे रही है, तो 6th यूनिट ऑफ आइसक्रीम से टोटल यूटिलिटी कितनी आ रही है, 50-6 44। दिस इज हाउ यू विल मेक द टेबल हेयर, फाइन। सो यूटिलिटी एज यू आर सीइंग दैट डिक्रीजिंग, हर एक एक यूनिट के साथ यूटिलिटी डिक्रीज होती जा रही है, ठीक है। अब अगर आप इन सारी यूनिट्स का टोटल करोगे तो ये आ जाएगा आपका 6, 10। जब आप इन सब का टोटल करोगे तो 44 आ जाएगा, यानी कि टोटल यूटिलिटी जो आपको टोटल 6 यूनिट से मिल रही है ये उसका टोटल हो गया, क्योंकि ये फर्स्ट से मिल रही थी, ये सेकंड से, थर्ड से, फोर्थ से, फिफ्थ से, सिक्स से, तो ये सारे का टोटल 44 है, और ये भी तो सारे का टोटल 44 है। ये भी तो यही बात है कि 6 यूनिट्स ऑफ आइसक्रीम इफ़ यू आर कंज्यूमिंग, 6 आइसक्रीम अगर आप खाते हो तो 44 यूटिल मिल रही है। ये क्या है, फर्स्ट यूनिट खाते हो, फिर सेकंड खाते हो, फिर थर्ड से, फिर फोर्थ से, फिर फिफ्थ कप से, फिर सिक्स कप से, तो ये सेटिस्फेक्शन कितनी मिल रही है, 44 यूटिल। तो ये आपका ये फॉर्मूला सक्सेसफुल हो गया कि टोटल यूटिलिटी इज इक्वल टू समेशन ऑफ मार्जिनल यूटिलिटी। समेशन का मतलब होता है टोटल, तो टोटल यूटिलिटी इज इक्वल टू समेशन ऑफ मार्जिनल यूटिलिटी, यानी कि टोटल यूटिलिटी निकालने के लिए अगर आप सारी मार्जिनल यूटिलिटी को प्लस कर दोगे, MU1 प्लस MU2 प्लस MU3 प्लस MUN nth यूनिट तक, जहाँ तक भी कर दोगे, जहाँ तक भी यूनिट आपके क्वेश्चन में गिवन है, इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, टोटल यूटिलिटी। सो हैंस दिस फॉर्मूला इज प्रूव्ड, इफ क्वेश्चन कम दैट टोटल यूटिलिटी इज इक्वल टू समेशन ऑफ मार्जिनल यूटिलिटी, प्रूव विद टेबल, देन यू हैव टू मेक दिस टेबल एंड यू हैव टू प्रूव दैट समेशन ऑफ मार्जिनल यूटिलिटी इज इक्वल टू टोटल यूटिलिटी। वेन यू विल ड्रॉ द डायग्राम फॉर दिस, तो देखो ये ऐसे डायग्राम बनाओगे इसका, यहाँ पर दिखाओगे यूनिट ऑफ आइसक्रीम, यूनिट ऑफ आइसक्रीम, और यहाँ पर एक जगह पर टोटल यूटिलिटी एंड अदर विल शो द मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ आइसक्रीम। यूनिट ऑफ आइसक्रीम 1, 2, 3, 4, 5, 6 यूनिट ऑफ आइसक्रीम, ऊपर नीचे एक जैसे रखोगे, आप चेंज नहीं कर सकते। अब आपको क्या ड्रॉ करना है, मार्जिनल यूटिलिटी, मार्जिनल यूटिलिटी विल ड्रॉ लाइक दिस, यहाँ से ड्रॉ करना शुरू करोगे। जीरो यूनिट पर मार्जिनल यूटिलिटी आपकी कुछ भी नहीं है, तो आप वैसे कंप्लीशन के लिए इसको वाई एक्सिस से स्टार्ट करते हैं, नहीं तो आप यहाँ से भी शुरू कर सकते हो। फर्स्ट यूनिट पे 20 यूटिल है, फर्स्ट यूनिट पे 20 यूटिल लिया आपने, सेकंड यूनिट पे 16 है, 16 ली, थर्ड पे 10, फोर्थ पे 4, फाइव पे 0 यहाँ पर हो जाएगा, और सिक्स पे -6 या माइनस में आ जाएगी। तो ये आपने मार्जिनल यूटिलिटी ड्रॉ की, स्ट्रेट लाइन डाउनवर्ड स्लोपिंग। अब टोटल यूटिलिटी ड्रॉ करोगे ऊपर, टोटल यूटिलिटी भी देखे जाओ, 0 पे तो 0 ही होती है, टोटल 0 पे 0 होता है, 1 पे कितनी है 20, 1 पे 20 लोगे, 2 पे 36, ऐसे ही 4 पे 46, 5 पे 50, दैट इज़ हाँ, और 6 पे 44, ये इस तरह से आपकी यूटिलिटी बनेगी, यहाँ तक ये मैक्सिमम जा रही है, उसके बाद ये फॉल हो रही है। तो आप अब देखो, जब आपकी मार्जिनल यूटिलिटी 0 है, देखो जब ये 0 है तो आपकी टोटल यूटिलिटी मैक्सिमम है, ये भी 50 है, ये भी 50 है। तो आप बोलोगे कि आप 5th यूनिट को ही मैक्सिमम क्यों बोल रहे हो, 4th यूनिट को क्यों नहीं बोल रहे, क्योंकि 5th यूनिट को इसलिए हम ऐसा कह रहे हैं क्योंकि हम नेक्स्ट वाला, अगर 50 एक ही नंबर दो बार रिपीट होता है तो नेक्स्ट वाले नंबर को हम मैक्सिमम मानते हैं, ठीक है, इसको मानेंगे मैक्सिमम इकोनॉमिक्स में। तो अब 5th यूनिट पर मार्जिनल यूटिलिटी इज 0 एंड टोटल यूटिलिटी इज मैक्सिमम, दैट इज 50, एंड आफ्टर दैट टोटल यूटिलिटी इज फॉलिंग एंड मार्जिनल यूटिलिटी बिकम नेगेटिव, ठीक है। अब आप इन दोनों के बीच का रिलेशन जब डिस्कस करोगे तो क्या, व्हेन टोटल यूटिलिटी इज इंक्रीजिंग, देखो इंक्रीज हो रही है, टोटल यूटिलिटी इंक्रीज हो रही है, मार्जिनल यूटिलिटी इज फॉलिंग, मार्जिनल यूटिलिटी फॉल हो रही है, टोटल यूटिलिटी इंक्रीज हो रही है, व्हेन टोटल यूटिलिटी इज मैक्सिमम, मार्जिनल यूटिलिटी इज 0, व्हेन टोटल यूटिलिटी इज फॉलिंग, मार्जिनल यूटिलिटी इज नेगेटिव। अब यहाँ पर बात ये हो रही है कि टोटल यूटिलिटी किस रेट से इंक्रीज हो रही है, रेट कैसे पता लगेगी, जब आप माइनस कर दोगे, देखो पहले 20 थी अब 36 हो गई, तो कितने अमाउंट से इंक्रीज़ हुआ 10 से, फिर 36 थी सॉरी 16 से, फिर 36 थी, फिर 46 होगी, तो कितने अमाउंट से इंक्रीज़ हुआ 10 से, कैसे माइनस करके आएगा ना, तो उसके बाद कितने अमाउंट, पहले 46 थी फिर 50 होगी, कितने अमाउंट से इंक्रीज़ हुआ 4 से, फिर 0 से, फिर -6 से। तो पहले इंक्रीज़ कैसे हो रहा है, इंक्रीज़ हो रहा है डिमिनिशिंग रेट से, पहला इंक्रीज़ आया 16, फिर 10, फिर 4, फिर 0, ये डिमिनिशिंग रेट से हो रही है ना, तो ये टोटल यूटिलिटी इज इंक्रीजिंग विद डिमिनिशिंग रेट। तो यहाँ पर आप बोलोगे टोटल यूटिलिटी इज डिमिनिशिंग रेट अप टू 4th यूनिट, टोटल यूटिलिटी इज इंक्रीजिंग विद डिमिनिशिंग रेट अप टू 4th यूनिट, एट 5th यूनिट इट इज़ मैक्सिमम एंड मार्जिनल यूटिलिटी इज कॉन्टिन्यूसली फॉलिंग, एंड एट 5th यूनिट मार्जिनल यूटिलिटी इज 0, आफ्टर दैट टोटल यूटिलिटी इज फॉलिंग एंड मार्जिनल यूटिलिटी बिकम नेगेटिव। ये एक्सप्लेनेशन आपको दे रखी है इधर, ये एक्सप्लेनेशन आप ज़रूर करोगे, नहीं करोगे तो मार्क्स कट जाएंगे, या मेंशन करोगे कि टोटल यूटिलिटी इज इंक्रीजिंग एट डिमिनिशिंग रेट, डिमिनिशिंग रेट से बढ़ रही है ना, देखो पहले 16 से बढ़ी, फिर 10 से, फिर 4, डिमिनिशिंग रेट है ना, फिर 0, तो टोटल यूटिलिटी इज इंक्रीजिंग, हो तो इंक्रीज रही है बट एट डिमिनिशिंग रेट, डिमिनिशिंग रेट अप टू दैट इज अप टू 4th यूनिट, बट एट 5th यूनिट इट इज़ मैक्सिमम एंड हेयर इट इज 0, एंड आफ्टर दैट मार्जिनल यूटिलिटी इज नेगेटिव एंड टोटल यूटिलिटी इज
फॉलिंग. तो क्वेश्चन आ जाएगा व्हेन मार्जिनल यूटिलिटी इज फॉलिंग बट पॉजिटिव. देखो पॉजिटिव है ना, है तो पॉजिटिव. ये देखो यहाँ तक पॉजिटिव है, फोर्थ तक पॉजिटिव है, फोर्थ यूनिट तक पॉजिटिव है, 2018, 10, 4 फोर्थ यूनिट तक पॉजिटिव है, फिफ्थ यूनिट पे जीरो हो गई, सिक्स यूनिट पे माइनस हो गई. तो अप टू फोर्थ यूनिट इट इज़ पॉजिटिव. व्हेन मार्जिनल यूटिलिटी इज पॉजिटिव देन व्हाट इज द बिहेवियर ऑफ टोटल यूटिलिटी. टोटल यूटिलिटी इज इंक्रीजिंग एट अ डिमिनिशिंग रेट. व्हेन मार्जिनल यूटिलिटी इज जीरो देन टोटल यूटिलिटी इज मैक्सिमम. व्हेन मार्जिनल यूटिलिटी इज नेगेटिव देन टोटल यूटिलिटी इज फॉलिंग. ये आपको रिलेशन लिखना पड़ेगा एट फिफ्थ यूनिट क्या हो रहा है और आफ्टर फिफ्थ यूनिट क्या हो रहा है और बिफोर फिफ्थ यूनिट क्या हो रहा है. ठीक है, ये आपको लिखना पड़ेगा इसके अंदर. ठीक है, सो दिस इज़ द पॉइंट. और एक बात और, दिस इज़ द पॉइंट ऑफ सेटाइटी. सेटाइटी का मतलब ये पॉइंट सेटाइटी है, मतलब मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन का आप कह सकते हो जिसको. दिस इज़ द पॉइंट ऑफ सेटाइटी, यानी कि इसके बाद कंज्यूमर बिल्कुल भी आगे नहीं जाना चाहता. ये मैक्सिमम पॉइंट है जो जहाँ तक वो कंज्यूम कर सकता है, इसको बोलते हैं पॉइंट ऑफ सेटाइटी. ये है पॉइंट ऑफ सेटाइटी, ये है पॉइंट ऑफ सेटाइटी और पॉइंट ऑफ स्टेज ऑफ मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन. फिफ्थ पॉइंट जो फिफ्थ यूनिट है, दैट इज़ द पॉइंट ऑफ सेटाइटी, बिकॉज आफ्टर दैट कंज्यूमर डजेंट वॉन्ट टू गो, क्योंकि वो जीरो पे जीरो मिल रही है सेटिस्फेक्शन, इसके बाद उसको नेगेटिव ही मिलेगी. ठीक है, तो ये आप करोगे और ये जो डायग्राम बनाओगे इसके अंदर और टेबल बनाओगे. ठीक है, यहाँ पर आपको एक टोटल यूटिलिटी की डेफिनेशन मिलेगी. टोटल यूटिलिटी रेफर्स टू द टोटल सेटिस्फेक्शन ऑब्टेन फ्रॉम द कंजम्पशन ऑफ ऑल द पॉसिबल यूनिट ऑफ द कम्युनिटी, दैट इज द टोटल यूटिलिटी विच इज इक्वल टू समेशन ऑफ मार्जिनल यूटिलिटी. यूटिलिटी फ्रॉम वन यूनिट, यूटिलिटी फ्रॉम टू, ये मार्जिनल यूटिलिटी है सारी बेसिकली. इनको प्लस कर दोगे तो टोटल यूटिलिटी आ जाएगी. एनएथ का मतलब जिस यूनिट तक भी तुम बात कर रहे हो, 9 तक, 10 तक, 12 तक. ठीक है, अच्छा जी, उसके बाद टोटल यूटिलिटी जीरो होगी एट जीरो लेवल ऑफ कंजम्पशन, यानी कि जीरो पे टोटल यूटिलिटी को जीरो लेना है. ठीक है, इसमें इतनी बात कर रहा. अच्छा, और जो सबसे पहली यूनिट से मिलेगी सेटिस्फेक्शन उसको बोलेगा इनिशियल यूटिलिटी. फर्स्ट यूनिट ऑफ कम्युनिटी से जो भी सेटिस्फेक्शन मिलेगी उसको हम बोलेंगे इनिशियल यूटिलिटी. ये बात कर रहा है, यहाँ पर तुमको एक इन्फॉर्मेशन दे रहा है. मार्जिनल यूटिलिटी क्या है? मार्जिनल यूटिलिटी इज द एडिशनल यूटिलिटी डिराइव फ्रॉम द कंजम्पशन ऑफ द वन मोर यूनिट ऑफ द गिवन कम्युनिटी. एक और यूनिट खाने से जो आपको उस यूनिट से सेटिस्फेक्शन मिलती है उसको बोलेंगे मार्जिनल यूटिलिटी. मार्जिनल यूटिलिटी को के लिए फॉर्मूला आपके पास एक तो यही है, TUN - TUN - 1. यानी कि अगर आपको इस यूनिट की मार्जिनल यूटिलिटी निकालनी है, या सपोज करो इसकी निकालनी है, तो आप किससे कंपेयर कर रहे हो? आप इसको जीरो से कंपेयर कर रहे हो. जीरो से कंपेयर करने के लिए देखो क्या कर रहे हो, 20 यूटिलिटी थी TUN, TUN इसकी निकालनी है आपने, फर्स्ट यूनिट की निकालनी है. तो 20 माइनस जीरो कितनी आ गई, 20. अब अगर आपको सेकेंड यूनिट की निकालनी है तो TUN, यानी कि आपको यहाँ पर MUN क्या है, सेकेंड यूनिट. यहाँ पर MUN क्या है आपका, MUN क्या है, सेकेंड यूनिट. और फॉर्मूला क्या है, TUN - TUN - 1, यानी कि सेकेंड यूनिट, सेकेंड माइनस वन. तो MU ऑफ सेकेंड यूनिट कितनी आ गई, टोटल यूनिट ऑफ सेकेंड यूनिट कितनी है, 36. और 2 - 1, टोटल यूनिट ऑफ फर्स्ट यूनिट कितनी है आपकी, 20. तो मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ सेकेंड यूनिट कितनी आ गई, ये आ गई आपकी 16. कुछ इस तरीके से करोगे. MUN सेकेंड यूनिट की निकालनी है, सपोज N की वैल्यू 2 है, इज इक्वल टू TUN, N की वैल्यू 2 है, माइनस TUN - 1, यानी कि 2 - 1. तो अब टोटल यूटिलिटी ऑफ फर्स्ट यूनिट माइनस करोगे, यानी कि सेकेंड की मार्जिनल यूटिलिटी निकालनी है तो सेकेंड की टोटल यूटिलिटी में से उससे ऊपर जो प्रिसीडिंग यूनिट है उसको माइनस करोगे. ठीक है, तो अब आ जाएगी आपकी टोटल यूटिलिटी ऑफ सेकेंड यूनिट 36 है, टोटल यूटिलिटी ऑफ फर्स्ट यूनिट कितनी गिवन है क्वेश्चन के अंदर, 20. ये आपको 20 गिवन है, 20 गिवन है क्वेश्चन में. तो 36 माइनस 20 कितनी आ जाएगी, 16. ऐसे ही आप हर एक यूटिलिटी कैलकुलेट कर सकते हो. फॉर्मूला क्या है, MUN इज इक्वल टू TUN - TUN - 1. उसके बाद दूसरी बात, चेंज इन टोटल यूटिलिटी अपॉन चेंज इन नंबर ऑफ यूनिट्स. ये भी एक फॉर्मूला है मार्जिन यूटिलिटी का. चेंज इन टोटल यूटिलिटी, चेंज कितना आ रहा है, 16 का. नंबर ऑफ यूनिट्स में चेंज कितना आ रहा है, 1 का. तो 16/1 सेकेंड यूनिट की मार्जिनल यूटिलिटी 1 आ गई. उसके बाद चेंज कितना आ रहा है, 10 का. 3 - 2 कितना आ रहा है, 1. तो आप चेंज इन टोटल यूटिलिटी अपॉन चेंज इन क्वांटिटी कितना आ गया, यहाँ पर 16. इस तरह से आप ये आ गया 10, सॉरी. अब चेंज इन थर्ड और फोर्थ की बात करें, मान लो फोर्थ की मार्जिन यूटिलिटी निकालनी है तो चेंज कितना आ रहा है, 50 - 46 - 4. और इसमें चेंज कितना आ रहा है, 4 - 3 - 1. तो चेंज इन नंबर ऑफ यूनिट 1 और चेंज इन टोटल यूटिलिटी 4. तो अब कितनी आ गई मार्जिन यूटिलिटी फोर्थ यूनिट की, 4. तो ऐसे ही आप ये फॉर्मूला भी अप्लाई करोगे. ठीक है, ये क्वेश्चन आ सकते हैं, इस पर आपसे पूछ सकता है. ठीक है, ये आपका पेज है डन, एंड दैट द रिलेशन इज ऑल्सो गिवन ओवर देयर. आपको एक बार ध्यान रखनी है कि जो भी आप यूटिलिटी डिसाइड करोगे
कंटिन्यूसली कंजम्पशन करनी है। आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कैन मार्जिनल यूटिलिटी विल बी जीरो, येस यू कैन से इट विल बी जीरो व्हेन टोटल यूटिलिटी इज मैक्सिमम। कैन मार्जिनल यूटिलिटी नेगेटिव, येस व्हेन टोटल यूटिलिटी फॉर इट इज नेगेटिव। कैन मार्जिनल यूटिलिटी पॉजिटिव, येस व्हेन द मार्जिनल यूटिलिटी इज पॉजिटिव टोटल यूटिलिटी इज इंक्रीज बट विद डिमिनिशिंग रेट, क्योंकि आप ये डिमिनिशिंग रेट से बढ़ रही है, ये रेट इसकी रेट मार्जिनल यूटिलिटी इज द रेट ऑफ टोटल यूटिलिटी। बिल्कुल मार्जिनल यूटिलिटी बताएगी कि टोटल यूटिलिटी किस रेट से बढ़ेगी और किस रेट से घटेगी, ठीक है।